बेहतरीन बर्ड्स बजीज माशाल्लाह। चेक करें, ये खूबसूरती चेक करें। मैं आज आपको क्लोजअप दिखा रहा हूँ, चेक करें माशाल्लाह। अगर चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। ऐसी अच्छी वीडियोस मैं अपलोड करता रहता हूँ, व्लॉग बर्ड्स के रिलेटेड अपलोड करता रहता हूँ माशाल्लाह। चेक करें, ये येलो वाले भी, और आज मैं इनको डाली हुई है जी पालक काट के, तो ये माशाल्लाह पालक खा रहे हैं। चेक करें माशाल्लाह, खूबसूरती चेक करें। मैं आज आपको फुल क्लोज व्यू दिखा रहा हूँ। ये मैं तकरीबन काफ़ी देर बैठा हूँ इधर आके अपनी बर्ड कॉलोनी के अंदर, और कैमरा मैंने एडजस्ट किया है। काफ़ी टाइम लगा है, मुझे वेट करना पड़ा है, फिर जाके ये सारे नीचे उतरे हैं, अदरवाइज़ ये डाल रहे थे। तो मैं आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करनी थी क्लोज व्यू में। ये देखें माशाल्लाह जी माशाल्लाह। वो नेक्स्ट आपको कबूतर भी नज़र आ रही होने के